गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस सम इम्पॉर्टेंट फार्माकोलॉजी कॉन्सेप्ट्स विच आर ड्रग क्लियरेंस, ड्रग एलिमिनेशन, वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, प्लाज्मा हाफ लाइफ, लोडिंग डोज एंड मेंटेनेंस डोज इन ब्रीफ. सो लेट्स स्टार्ट विद ड्रग क्लियरेंस. ओके, वॉट इज ड्रग क्लियरेंस? ड्रग क्लियरेंस इज द वॉल्यूम ऑफ प्लाज्मा फ्रीड कंप्लीटली ऑफ ड्रग इन यूनिट टाइम. Means in unit time, how much volume free from drug, or as name suggests, volume of plasma cleared of drug in unit time is known as drug clearance. What is the formula for this? Formula for the drug clearance is rate of elimination upon plasma concentration. So clearance depend upon rate of elimination upon plasma concentration. Now what is elimination? To know the elimination, let's see the next slide. Elimination matlab a drug elimination is sum total of metabolic inactivation plus excretion. Matlab kitni drug eliminate ho rahi hai, chahe metabolic inactivation ke through, excretion ke through ya both. To in dono ka jo total hota hai use hum kehte hain ड्रग एलिमिनेशन. नाउ नेक्स्ट, मेंटेनेंस डोज. जो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा था क्लियरेंस, क्लियरेंस जो होता है उसको यूज करा जाता है मेंटेनेंस डोज की कैलकुलेशन के अंदर. सो क्लिनिकली वी यूज आवर नॉलेज ऑफ क्लियरेंस इन कैलकुलेटिंग मेंटेनेंस डोज, एंड मेंटेनेंस डोज इज क्लियरेंस इन टू टारगेट प्लाज्मा कंसेंट्रेशन. Or we can say that maintenance dose is dependent upon clearance. ये वो dose होती है, maintenance dose क्या होती है? Maintenance dose वो dose होती है जिसे specific interval पर repeat करने पर target plasma concentration maintain रहती है. तो maintenance dose क्या चीज maintain करती है? Target plasma concentration, और साथ ही इसे specific interval पे रिपीट करना पड़ता है मेंटेनेंस डोज को, कि जितनी ड्रग एलिमिनेट हो रही है उतनी ही हम उसे प्रोवाइड करा कर सकें, ताकि टारगेट प्लाज्मा कंसंट्रेशन जो है वो मेंटेन रह पाए. नाउ वी विल स्टडी वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन. सो बिफोर स्टडिंग वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, वी विल स्टार्ट विद एब्जॉर्प्शन. व्हाट इज एब्जॉर्प्शन? Do you recall absorption? Absorption is a movement of a drug from its site of administration to the circulation. Okay. So, what is absorption? Absorption is the movement of drug from its site of administration to the systemic circulation or bloodstream or vascular compartment. And what is distribution? Distribution is from bloodstream to the other tissues. Bloodstream से drug का other tissues तक पहुंचने की जो process है वो कहलाती है distribution. And what is volume of distribution? Volume of distribution is the measure of distribution of drug. Okay? And how we calculate volume of distribution? It is calculated as dose administered IV upon plasma concentration. और ये जो formula है volume of distribution का, dose administered IV upon plasma concentration, ये एक बहुत ही important formula होता है. अब what does the, if volume of distribution is more, it indicates that larger quantity of drug is present in extravascular tissue. And same, if volume of distribution is low, then it indicates that drug is restricted to the vascular compartment. Now, we can see that if a drug which is largely plasma protein bound, to uska volume distribution kya hoga? Agar ek drug प्लाज्मा प्रोटीन के साथ
अगर ये प्लाज्मा प्रोटीन से एक ड्रग अगर उसके साथ बाउंड रहेगी तो वो कहाँ रहेगी, सिस्टेमिक सर्कुलेशन के अंदर ही, और उस कंडीशन में उसका वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन विल बी, यस यू आर राइट, लो रहेगा। वहीं पर इफ देर इज अ ड्रग विच इज हाईली लिपिड सॉल्यूबल देन इट इज विल बी मोर डिस्ट्रीब्यूटेड, हेंस हिज वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन विल बी मोर। इसका एक एग्जाम्पल होता है क्लोरोक्विन, एंड क्लोरोक्विन इज ऑल्सो हैज हाई एफिनिटी टूवर्ड्स द लिवर, किडनी एटसेट्रा, सो इस अदर टिश्यूज के अंदर ये बहुत ज्यादा डिस्ट्रीब्यूटेड रहती है, इसका वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा होता है। तो हाईली एक ऐसी ड्रग जिसका कि वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन ज्यादा होता है, एग्जाम्पल क्लोरोक्विन, एक ऐसी ड्रग जिसका वॉल्यूम डिस्ट्रीब्यूशन लो रहता है, उसका एग्जाम्पल अगर आपको याद रखना हो तो रखिएगा वॉरफेरिन, बिकॉज इट इज 99% प्लाज्मा प्रोटीन बाउंड। नाउ वी विल स्टडी द लोडिंग डोज। नाउ लोडिंग डोज मे बी रिक्वायर्ड इन सम ड्रग्स, एंड लोडिंग डोज इज मेनली डिपेंड अपॉन द वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन। सो फॉर्मूला ऑफ लोडिंग डोज इज वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इनटू टारगेट प्लाज्मा कंसंट्रेशन। नाउ वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द कैलकुलेटिंग ऑफ लोडिंग डोज एज वी हैव सीन, एंड समटाइम्स वी हैव टू रैपिडली अटेंड टारगेट प्लाज्मा कंसंट्रेशन, एंड फॉर दिस अ हाई डोज इज गिवन विच इज नोन एज लोडिंग डोज, एंड लोडिंग डोज इज गिवन एट द बिगिनिंग ऑफ द ट्रीटमेंट। सो एट द बिगिनिंग ऑफ द ट्रीटमेंट अ हाई डोज इज गिवन विच इज नोन एज लोडिंग डोज, इट डिपेंड अपॉन द वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन, वाइल वी हैव सीन दैट मेंटेनेंस डोज आफ्टर द लोडिंग डोज वी हैव टू ओनली मेंटेन द टारगेट प्लाज्मा कंसेंट्रेशन विच डिपेंड्स अपॉन द क्लियरेंस। बोथ दीज फॉर्मूलाज आर इंपॉर्टेंट फॉर द न्यूमेरिकल पर्पज। नाउ वी विल सी द प्लाज्मा हाफ लाइफ। वॉट इज प्लाज्मा हाफ लाइफ और ऑल्सो नोन एज टी हाफ, इट इज द टाइम, प्लाज्मा हाफ लाइफ इज टाइम टेकन बाय अ ड्रग फॉर इट्स प्लाज्मा कंसेंट्रेशन टू बी रिड्यूस टू हाफ ऑफ इट्स ओरिजिनल वैल्यू। सो प्लाज्मा कंसेंट्रेशन किसी ड्रग की रिड्यूस होके 50% रहने में जो समय लगता है, जो टाइम लगता है, इट इज द टाइम नोन एज प्लाज्मा हाफ लाइफ, एंड द फॉर्मूला फॉर द प्लाज्मा हाफ लाइफ इज 0.693 इंटू वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन अपॉन क्लियरेंस। सो इट इज अगेन अ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला। नाउ वी विल क्विकली रिवाइज द वॉट वी हैव स्टडीड। वी हैव स्टडीड क्लियरेंस, एंड क्लियरेंस इज द वॉल्यूम ऑफ प्लाज्मा, क्लियरेंस इज द वॉल्यूम ऑफ प्लाज्मा विच इज फ्रीड कंप्लीटली ऑफ ड्रग इन यूनिट टाइम कैलकुलेटेड बाय रेट ऑफ एलिमिनेशन अपॉन प्लाज्मा कंसंट्रेशन। वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन इज द मेजरमेंट ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन, एंड इट इज कैलकुलेटेड बाय डोज एडमिनिस्टर्ड आईवी अपॉन प्लाज्मा कंसंट्रेशन। टी हाफ इज कैलकुलेटेड बाय वॉल्यूम ऑफ 0.693 इंटू वॉल्यूम ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन अपॉन क्लियरेंस, एंड लोडिंग डोज, लोडिंग डोज is dependent on the volume of distribution, and maintenance dose is more dependent on the clearance. Okay, hope you have enjoyed the class. Thank you.